बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। बोले श्री सतगुरु महाराज की जय। धाम के धनी आपकी सदा जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को, करूं सो प्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करन, धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति, श्री महराज सुनाम। तेज कुंवर श्यामा जुगल को, पल पल करूं प्रणाम। पल पल करूं प्रणाम। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। श्री गुम्मट जी में विराजमान साक्षात धाम धनी प्राण प्रियतम के नूरी चरण कमलों में हम सभी रूहें बारंबार प्रणाम करती हैं, सिजदा करती हैं। धनी की उज्जवल लाल चरण कमलों की शोभा को अपने हाथ में लेकर निहारती हैं। उनकी सलूकी को, नरमाई को, नूर को महसूस करती हैं कि हे धाम धनी, ये चरण हमसे क्यों छूट गए, क्यों आपने हमें ये बिछुआ दे दिया, क्यों हम आपसे दूर महसूस होने लगे। तो पिया बहुत मुस्कुराकर उत्तर देते हैं, तुम कहीं गई नहीं, तुम कहाँ मुझसे दूर हो। आंख बंद करो और देख लो। जो जागे वो देखे अपनी पर आत्म की लीला। जो जागे वो देखे अपनी पर आत्म की लीला। परम धाम में अपने धनी के, परम धाम में अपने धनी के संग आनंद में खेला। जो जागे वो देखे अपनी। पिया कहते हैं, तुम भूली रूहों को याद दिला नहीं तो मैं कितने उपाय करता हूँ। भूले हुए सुख याद वो देने लाए हैं पिया ये वाणी। धाम तालाब और कुंज बन के सुख रूह इस वाणी से है जानी। रूह इस वाणी से है जानी। जो जागे वो देखे अपनी पर आत्म की लीला। पिया कहते हैं, यही तो अपनी जागनी है जो तुम्हें अपने निज सुख याद आ जाए, क्योंकि इश्क इसी से आएगा और उसी से हम पिया के सन्मुख होंगे। ऐसा लगता है जैसे पिया ने हर रूह के दिल के प्रश्न का ये जवाब दे दिया। हर रूह के दिल में आज यही बात है कि धनी वो प्रेम कैसे आए,
वो इश्क कैसे आए? तो पिया उसका भी उत्तर देते हैं कि तुमको इश्क उपजावने करूं सब उपाय, पूर चलाऊं प्रेम को जो याही में छाक छकाए, तुमको इश्क उपजावने फेर स्वरूप जो निराखिए, फेर भूखन सिनकार, फेर स्वरूप जो निराखिए, फेर भूखन सिनगार, फेर मिलावा मूल का, फेर देखो मनुहार, तुमको इश्क उपजावने करूं सब उपाय, तुमको इश्क उपजावने कि तुम फिर अपने उस मिलाप को याद करो, धामधनी युगल स्वरूप को निरखो, उनके भूषण श्रृंगार को निरखो, मूल मिलावा के सुख को याद करो, फिर उस मनुहार को याद करो जो हम धामधनी से मीठी मीठी बातें करके किया करते थे। आज धनी हमें फिर सब रूहों को ले चल रहे हैं परम धाम की लीला की ओर, जहां अब धनी तीसरे पहर की समाप्ति पर तीजो न नीलो न पीलो रंग में पौधन की लीला में है, और सब सखियां वनों में जा रही हैं। हर सखी अपने जोड़े जोड़े सखी के संग उछलती कूदती वनों में जाती है। इच्छा मात्र से ही बहुत सुंदर सुखपाल आ जाते हैं, कोई फूलों के सुखपाल, कोई कमल के फूल का, कोई मोर का सुखपाल बादलों में उड़ता हुआ, कई कई रंगों कई कई किरणों से महकता हुआ, और कई सेजा सिंहासन के सुखपाल जिसमें एक ही में कई कई सखियां एक साथ बैठती हुई, कई घोड़ों के ऊपर, वहां तो सुंदर साज जी घोड़ों के भी पंख होते हैं, घोड़े भी आसमान में उड़ते हैं सखियों को लेकर, बहुत सुंदर सजे हुए ये घोड़े बादलों में उड़ते हुए, ये हाथी बड़े बड़े आभूषणों को धारण किए हुए एरावत जैसे हाथी दौड़ते हुए आते हैं, और जहां सखियां हैं वहां पर उनकी सेवा में हाजिर होते हैं। ऐसे सुंदर नूर के पशु पक्षी सुखपाल हम रूहों की सेवा में आ जाते हैं। हम रूहें इनमें बैठकर उड़ चलती हैं बादलों के पार, सुंदर बादलों को चीरते ये सुखपाल हर सखी को लेते हुए उड़ते हुए चले जा रहे हैं। नीचे कई नहरें, कई चह बच्चे, कई फुलवारियां, कई बाग, कई बगीचे की शोभा देखते हुए हम सखियां इन सुखपालों में उड़ती हैं। ऊपर से बादल भी हम सखियों के ऊपर फूल बरसाते हुए, गुलाब के फूल, चमेली के फूल खुशबू से महकते हुए, बिखराते हुए, अनुपम घटा बिखेरते हुए हम सखियों को मदमस्त करते हैं। हम सखियों के वस्त्र ठंडी ठंडी हवा में उड़ते हुए, केश उड़ते हुए, ठंडी ठंडी पवन से महकते हुए, कई कई रंगों के फूल खिले, हर डाल पात रंग नूर भरे, आनंदित हो जाए तन मन,
जब ठंडी ठंडी पवन चले, कई गलियां फूल रस्ते, कई गलियां फूल रस्ते, हक हादी रमन करते, संग साथ लिए मेहरबान। ऐसे कई फूलों के रास्ते, रंग बिरंगे फूलों की मेहराबें, लाल मेहराब, हरी मेहराब, नीली मेहराब, श्वेत मेहराबों से ये रास्ते सजते हुए, जितने पुष्प पेड़ों की डालियों पर उससे दुगने हमारे पाँव में जमीन पर बिखरे हुए ये सुंदर फूल बाग, नूर बाग, मधुबन, बड़ोबन में फूलों की ये गलीचे बिखरे हुए, कोई श्वेत, कोई हरा, कोई गुलाबी, कोई पीला, कई कई रंगों के फूल, उनकी किरणें बड़ी कोमलता से हम सखियां इन पर चलती हुई, ये फूल हमारे स्वागत के लिए स्वयं ही हार के रूप में हो जाते हैं। हमारे गले में हार बनकर ये कमल के फूल की पत्तियां कभी हमारे लिए इस जल में जल किश्ती के रूप में बन जाती, तो फूल हार बन के हम सखियों के गले में आते। ऐसे सुंदर वनों में हम सखियां क्रीड़ा कर रही हैं, खेल कर रही हैं, और दो दो सखियां मिलकर बड़ी रहस्यमयी बातें करती हैं, पशु पक्षियों के संग सुंदर विलास करती हैं, कोई हिरन के संग, तो कोई खरगोश के संग, कोई बतख के संग, कोई अपने हाथ में गिलहरी लिए, कोई तोता लिए, एक एक सखी एक एक सुंदर पक्षी के साथ सुंदर मोरों के बीच में मीठी मीठी बातें करती हैं। ये मोर, ये सुंदर तोते, ये पक्षी, ये भी तो धनी का ही रूप है, ये भी तो धनी के ही अंग हैं। धनी ऐसे सुंदर स्वरूप लेकर अपने रूपों को रिझाने के लिए प्रस्तुत हो जाते हैं। सब सखियां टोले टोले चलती हैं इन बादलों में। इन बादलों में इतनी सुंदरता जल की किरणों की है, जल की बूंदों की है कि उमड़ घुमड़ कर चारों ओर घटाएं छा जाती हैं। जैसे ही सखियां वनों में जाती हैं, उमड़ते घुमड़ते बादल आ जाते हैं, कभी बिजलियां चमकती हैं, तो कभी ये पक्षी पीयू पीयू तू ही तू गाते हुए हम सखियों को रिझाते हैं। कभी सखियां आपस में एक दूसरे को भूषण पहनाती हुई, कभी एक दूसरे का श्रृंगार करती हुई, कभी एक दूसरे को मेहंदी लगाती हुई, कभी एक दूसरे के संग जल क्रीड़ा करती हुई, सुंदर अनुपम लीलाएं, अनुपम श्रृंगार में सखियां परम धाम में करती नजर आती हैं। ऐसी सुंदर शोभा सखियों की, आभूषणों की, सखियों के माथे के बिंदी, नथ के बीच, नाक में नासिका, सुंदर नासिका में मुरली की शोभा, मस्तक पर राखड़ी की शोभा, फूलों के श्रृंगार करती हुई धनी के लिए कोए कोए हार बनाती हुई सखियां वनों में विहार करती हैं। जुदे जुदे टोले में बैठकर फूल हार बनाती हुई अपने पिया के दिल से जो प्यार लिया है वो रहस्यमयी बातें करती हैं। सखियों के ये सुख, ये हमारे सुख हैं सुंदर साथ जी। हम भी ऐसे ही अपने धनी को रिझाया करती हैं। उनके प्रेम को महसूस करिए, इन लीलाओं में खुद को महसूस करिए, इन लीलाओं में रमन करिए। ये सोचिए हम भी आज धनी के लिए ऐसे ही सुंदर फूल हार बना रहे हैं और अभी उनको जाकर अर्पण करेंगे। तभी श्री जमुना जी की ओर हमारे सुखपाल चलते हैं, जहाँ सुंदर नूर जड़ित किनारे, किनारे जहाँ से जमुना जी का प्रकटन हुआ, दोनों ओर पाल पर सुंदर थम, उन पर त्योरियां, उन पर पाठ पढ़ते हुए, और नीचे जल की सुंदर खड़नाले कई कई रंगों में हमें दिखाई देते हैं। जल चलता हुआ, उछलता हुआ जब चलता है तो कई कई रंगों की किरणें, कोई नूर की, कोई लाल रंग की, कोई नीली, कोई पीली, कोई लाल, ऐसे नूर के
ये घड़नाले अलग अलग रंगों में हम सखियों को अपने संग ले चलते हैं। हम सखियां इन जमुना जी में छीलना कर रही हैं, जल की रामतें कर रही हैं, एक दूसरे पर जल उछालना, एक दूसरे पर इस प्रकार जल उछालना कि दूसरे टोले की सखियां दूर तक भाग जाएं, उन्हें कुछ नजर ही ना आए। टोले टोले बनकर हम जल क्रीड़ा करती हैं, जल में स्नान करती हैं। एक दूसरी सखी हंसती है, बोलती है, मचकती सी चलती है। ये लहरें भी उछल उछल कर हम सखियों के चरणों के आभूषणों के संग खेलती हैं, हमें आनंदित करती हैं, हमें उद्वेलित करती हैं, और हम इन जल की शीतलता को अपने चरणों में महसूस करती हैं। ऐसी सखियां जुदे जुदे रामते कर रही हैं, कई प्रकार के विलास मंगल गीत गा रही हैं। सैया बैठी जुदे जुदे टोले, करें रहस बातें दिल खोले। जल विहार करते हुए जल के सुख याद करती हैं, श्रृंगार करते हुए धनी के श्रृंगार के सुखों को याद करती हैं कि कैसे हम दोनों सखियां मिलकर पिया को रिझाते थे, पिया का श्रृंगार करते थे। आओ सखी, आज मैं तुम्हारा श्रृंगार करूं। आओ, आज मैं तुम्हें फूलों के गजरे पहनाऊं। आओ, तुम्हारे हस्त कमल में ये नव चूड़, नव घड़ी, ये आभूषण पहनाऊं। और कुछ सखियां टोले बनाकर एक दूसरी सखी को मेहंदी लगाकर रिझा रही। हर हाथ में पिया पिया, तू ही तू, मेरे धनी का प्यार, मेरे धनी का नाम, युगल स्वरूप की शोभा का ही नाम लिखती हैं। कभी आसमान में उड़ते पशु पंखी हम रूहों पर फूल बरसाते, तो कभी हमारे चरण कमलों में ये फूल बिछ बिछ जाते। तित कई विध रस उपजावे, कई विलास मंगल गावे, कई हंस हंस ताली देवे, यो कई विध आनंद लेवे, यो कई विध आनंद लेवे। सैया बैठी जुदे जुदे टोले, करे रहस बातें दिल खोले। सखियां, कई सखियां छज्जों में आती हैं, हिंडोलों में आती, कई बैठत छज्जों जाए, बैठी अंग संग लगाए, कई बैठत हिंडोले आए, मुख बानी सो सुख उपजाए, मुख बानी सो सुख उपजाए। सैया बैठी जुदे जुदे टोले, पर रहस बातें दिल खोले, कई बैठत छज्जों जाए, बैठी अंग सो अंग मिलावे, मुख बानी सोए तुप जावे, एक दूजे को प्रेम बढ़ावे, एक दूजे को प्रेम बढ़ाओ। कोई तीसरी भूमि की छज्जों पर, कोई प्रथम भूमिका के छज्जों पर, कई नवी भूमि के छज्जों पर, सिंहासन कुदेले कुर्सियों पर सखियां बैठती हैं, संगीत के मधुर स्वर बोलती हैं, ऐसी बातें करती हैं, ऐसा रस उपजाती हैं कि पूरे परम धाम में वो मीठी रस की ध्वनि गुंजरित हो जाती है। अंग से अंग लगाकर ये सखियां मिलावे करती हैं, एक दूसरे को प्रेम बढ़े, एक दूसरे को अंग से अंग लगाकर एक दूसरे के दिल में उत्साह बढ़े, उमंग बढ़े, ऐसी वाणी, ऐसा प्रीत गाती हैं।
ऐसा हास विनोद करती हैं, ऐसा प्रेम करती हैं कि जिससे एक सखी दूसरे सखी के अंदर और अधिक सुख उपजे, और अधिक सुख उपज जाए। ऐसा हमारा सखियों का धाम धनी और परम धाम में प्रेम था। सुंदर साथ जी, अपने इस प्रेम को हम याद करें। कई बैठत जाए हिंडोले, हिंडोलों की इच्छा होते ही वृक्षों के फूलों के सुंदर हिंडोले देखिए, श्वेत रंग के हिंडोले, नारंगी रंग के हिंडोले, जिस रंग का हिंडोला होता है, जो सखी बैठती है उसकी वस्त्रों की शोभा, उसके आभूषणों की शोभा उसी रंग की हो जाती है। यदि नारंगी रंग के फूलों का हिंडोला, तो उनके आभूषण भी, वस्त्र भी नारंगी रंग के होते। यदि हरे रंग के फूलों का हिंडोला, तो सखियों के वस्त्र आभूषण भी हरे रंग में ही सजते हुए दिखाई जाते हैं। और कोई झूला देती है तो कोई खींचती है, तो कोई उसका वेग बढ़ाती है, ऊंचा और ऊंचे और ऊंचे रूह की चाहना से ये हिंडोले चलते हैं। और कोई दो दो जोड़े जोड़े सखियां गुलाबी रंग के हिंडोले में, पूर्णमासी का चंद्रमा खिला है, पूर्णमासी की रात्रि को हिंडोलों के सुख इस जुबान से कहीं नहीं जा सकते। शीतल चंद्रमा भी रूहों के इस प्यार पर बलिहारी जाता है, वारी वारी जाता है। हाथों में हाथ लेकर सखियां कई प्रकार की कलोलें करती हैं, कई बैठकें करती हैं, कई सुंदर प्रेम भरी बातें करती हैं। कई बैठत जाए हिंडोले, यो अनेक करत हैं किलोले। कई सिंहासन सेजा के सुख, ऐसे बड़े बड़े हिंडोले जिसमें कई कई सखियां एक साथ विराजमान हो जाती हैं। कोई उसमें बैठती हैं, कोई लेटती हैं, जैसे पलंग के समान ये सुंदर हिंडोले आसमान में झूलते हुए चलते हुए, और सखियों के हास विनोद से चारों ओर वातावरण गुंजारित होता हुआ, हर तरफ परम धाम में सखियों की बातें, उनके आभूषणों की झनकार, सुंदर शीतल जल पे आए ये हिंडोले। जैसे ही इन हिंडोलों पर सखियां बैठती हैं, तो अपने चरण कमलों से जल को उछालती हैं, और जल उछल उछल के सखियों को, पशु पक्षियों को भिगोता है। इस अनुपम लीला का सुख पशु पक्षी, चंद्रमा, बादल, पूरी प्रकृति रुक सी जाती है, ठहर ठहर कर हर क्षण ये कहता है कि ये मंजर यहीं थम जाए, मैं भी इन रूहों के साथ इन विलास में हूँ, ऐसा हम महसूस करें। इस प्रकार अनेक प्रकार के रस, अनेक प्रकार की बातें, अनेक प्रकार के विलास सखियां संग संग करती हैं। चाहे बच्चों के, चाहे बच्चों में झीलना करती हैं, चाहे बच्चों की यदि हम शोभा देखें, तो जल में कई कई रंगों के, चाहे बच्चे, उनकी धाराएं आसमान में उछलती हुई चलती हैं। चाहे बच्चों से फव्वारे चले, शीतल निर्मल जल धार चले, कई रंग बिरंगे किरणों के मानिंद जब आपस में आ मिले। ऐसे चाहे बच्चों के फवारे, कोई फवारा तो उसी चाहे बच्चे में गिरता, और कई पांच पांच फवारों का एक एक चाहे बच्चा, जिनके बाकी चार फवारे दूसरी दिशा के चाहे बच्चों में उछलते हुए कूदते हुए जाते हैं। ऐसे रंग बिरंगी किरणों के ये फवारे, निर्मल शीतल धाराओं के ये फवारे, संगीत की मधुर स्वर लहरी पर उछलते कूदते, जैसे सखियां मधुर स्वर पूरती हैं, वैसे ही उनकी नृत्य की थाप पर ये फव्वारे ऊपर नीचे होते हुए, ये संगीतमय फव्वारे, इनकी सुंदरता यूं लगती जैसे ये नूर की मिलती। अब वनों में सुंदर संगीत की बैठक सजी, श्री नवरम बाई का जुट वाद्य यंत्रों के साथ अपने सितार मृदंग बजाता हुआ, और सखियां नृत्य करती हुई, अनुपम नृत्य करती हुई
दिखाई दे रही हैं। हम रूहें इस नृत्य लीला में शामिल हैं। हम वाजंत्र बजाती हुई, नृत्य करती हुई सखियों में हम भी शामिल हैं। एक एक अंग, एक एक अंग को ऐसी अदा से नवरंग बाई ऐसी अदा से नचाती है कि सबकी निगाहें एकटक उन्हीं पर केंद्रित हो जाती हैं। पूरा परम धाम इस वक्त घुंघरुओं की, मृदंग की, सुंदर ताल की शोभा में मग्न है, खोया हुआ है। सुंदर स्वर लहरी जैसे करोड़ों करोड़ों सितार, करोड़ों करोड़ों वीणा, मधुर स्वर लहरी एक साथ निकलती हुई, एक साथ सुंदर सखियों के स्वर पूरते हुए सखियां इस प्रकार वनों में अत्यंत सुख लेती हैं। और कई प्रकार के सुख धामधनी भी इनके हृदय में उपजाते रहते हैं। धामधनी स्वयं ही तो इन सखियों के रूप में भी हैं, इन वाद्य यंत्रों के रूप में भी हैं। यहाँ पर पशु पक्षी भी आकर इस संगीत की शोभा को और बढ़ाते हैं। इस संगीत की सभा में बांदर, भालू सब आते हैं, ढोल बजाते, नाचते, सखियों की तरह ठुमक ठुमक करते, कई क्रीड़ा करते, कई आसमान में गुलाटी खाते, कई सखियों के संग नाचते और कई सखियों के इशारों पर ठुमके लगाते। ऐसी कितनी सुंदर निरत की रामतें पशु पक्षी हमारे संग करते हैं और हम सखियां इनमें खो खो से जाते हैं। अठ खेलियां करते पशु पक्षी, मुख में श्री राज की रटना है। ऐसी अटखेलियां करते हुए, उड़ते हुए हाथों में आ जाते हैं, कभी हाथ से उड़ते हुए आसमान में ये तितलियां फूलों के ऊपर मंडराती जैसे कई रंग बिरंगे सुंदर छोटे छोटे बल्ब। अठ खेलियां करते पशु पंखी, मुख में श्री राज की रटना है। मुख में केवल एक ही नाम, धनी धनी तू ही तू, पिया पिया तू ही तू। ये शोभाक के दिल माफक और नित्य विहार ये अपना है। श्री मामती जी कहती हैं, सखियों ये नित्य विहार है अपना, ये कोई एक दिन की लीला नहीं है, ये रोज ऐसे सुख हम सखियां परम धाम में लेती हैं। ये शोभाक के दिल माफक और नित्य विहार ये अपना है। इन बागों बहारों में, इन नूरे नजारों में मेरे साहिब की हैं खूबियां। आओ चले फूल बाग, आओ सखियों चले फूल बाग में। ये अटखेलियां करते पशु पक्षी, ये बारिश की बूंदें बरसती, ये मेघ का बरसना, ये चंद्रमा का एकटक होकर देखना, ये फूलों का हमारे कदम तले लहकना, ये स्वर लहरी बजाना, ये वाद्य यंत्रों का नृत्य करना, ये घुंघरुओं का बजना, ये जमुना जी के जल का उछलना, सारी खूबियां हमारे साहिब की मेहर से हैं। उन्हीं के दिल माफक हैं। धनी जैसा दिल में चाहते हैं वैसा सुख हर रूह को देते हैं, क्योंकि हक को और कोई काम है ही नहीं। सुंदर साज, हक को कोई और काम है ही नहीं। हक का यही एक काम है कि हर पल रूहों को लाड दें, लज्जत दें, उनको परम धाम के उन निज सुखों में ले जाएं जिसकी वो अधिकारी है। तो सुंदर साज जी चलिए, हमने हम कदम से कदम मिलाकर अपने घर वतन की ओर चले, क्योंकि महामती जी कहती हैं, महामत कहे हक हुक्मे, ऐसा सुख ना दूजा कोई। श्री मामती जी कह रहे हैं, ऐसा सुख कोई है ही नहीं, संसार में ऐसे सुख की कोई उपमा ही नहीं है। पूरे ब्रह्मांड के सुख एक तरफ और मेरे परम धाम के सुख एक तरफ।
पाँव मासूक के आशिक, पिए रस धोए धोए, पिए रस धोए धोए। ऐसे हमारे आशिक महबूब के चरण कमलों में हम बार बार नमन करते हैं। पिए रस धोए धोए, उनके चरणों की मेहर से हम रूहें इन सुखों को लेती हैं। धाम धनी के चरणों में आए आए के हर रूहें, कोई मोहल्लों से, कोई छज्जों से, कोई मानिक पहाड़ से, कोई हिंडोलों से आए आए के धनी के चरणों लागती हैं। और हम सखियां भी हर तरह हर जगह से दूर दूर से आती हुई, कोई सागरों से, कोई नूर सागर, कोई नीर सागर, कोई शीर सागर, कोई जवेरों की नहरों से, तो कोई पन की नहरों से दौड़ दौड़ कर आती हुई धनी के चरणों लागती हैं। ये हमारे धनी के चरणों के सुख हैं, एक पल के लिए भी हम इन्हें ना छोड़ें। श्री महामती जी हम सुंदर साथ को बार बार यही सिखापन देती हैं कि मैं जो दई तुम्हें सिखापन, सो लीजो दृढ़ कर मन, दृढ़ करके अपने हृदय में इन सुखों को लीजिए। ये आपके विरत है सुंदर साथ, ये आपके ही हो रहा है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सद्गुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्रणाम। प्रणाम जी। प्रणाम। प्रणाम जी। प्रणाम प्रणाम जी। जी। प्रणाम प्रणाम जी जी। श्री प्रणाम जी। बहुत सुंदर आज की लीला भी, बहुत सुंदर दृश्य, बहुत ही देख के उसमें खो जाने का दिल कर। बहुत बढ़िया। प्रणाम जी। प्रणाम जी।